हो गया। अब ये किस वजह से हो सकता है? इसके पॉसिबल रीजंस ये हैं या काजेज़ ये हैं कि या तो सिस्टम के अंदर एयर लीक है और अनमीटर्ड एयर जा रही है, जिसको जो सेंसर लगे हुए हैं एयर को मेजर करने के लिए वो उससे डिटेक्ट नहीं हो रही और एयर डायरेक्टली इनटेक के अंदर एयर फ्यूल मिक्सचर के अंदर मिक्स हो रही है, एक्स्ट्रा एयर। तो या तो ये रीज़न है या ये रीज़न है कि एयर नॉर्मल है, उसमें कोई लीकेज नहीं है, आपका फ्यूल जो है ना कम जा रहा है बर्न फ्यूल मिक्सचर के अंदर। या वो फ्यूल कम क्यों जा रहा है? फ्यूल स्टारवेशन की हो रही है, या तो क्लॉग्ड फ्यूल सिस्टम है, फ्यूल पंप आपका फॉल्टी है इलेक्ट्रिकली, उसकी मोटर ख़राब है, या प्रेशर बिल्डअप नहीं कर पा रहा है, या रेगुलेटर ख़राब है उसका, या फ्यूल फिल्टर क्लॉग है, या फ्यूल की लाइंस क्लॉग्ड है, या फिर जो आपके फ्यूल इंजेक्टर्स हैं उनकी मूवमेंट स्टिकी है और वो क्लॉग्ड हैं, या डस्ट उनमें आ चुका हुआ है और वो फ्यूल प्रॉपर्ली इंजेक्ट नहीं कर पा रहे। और जब हमने 2500 आरपीएम पे फ्यूल ट्रिम का बिहेवियर देखा लाइव